तो गाइस राम राम सारे आने आया हमारे पास आया है एक इलेक्ट्रिकल चॉपर जो छोटा सा बैटरी वाला है। इसके अंदर डालना है स्विच, क्योंकि इसका स्विच खराब है। स्विच डालने के बाद करते हैं उसको चेक करके देखा तो चालू हो चुका था। फिर इसको कर दिया हमने पैक करने के बाद हमारे पास आया एक रेड कलर का हीटर जो पिछले ब्लॉग में एक शॉर्ट हुआ था, लेकिन इसकी वायरिंग तो ओके है। तो इसका प्लग चेक करते हैं। इसका प्लग ख़राब है, इसलिए हमने इसके प्लग को काटा। उसको काटने के बाद ये दो तार निकलते हैं, दोनों तारों को लगाएंगे हम बोर्ड में। पहले करेंगे इसमें चेक, यानी बल्ब चालू हो गया तो मतलब हीटर चालू है। फिर लगाएंगे इसको हम डायरेक्ट। उससे पहले हम इसे कर देते हैं पैक करने के बाद लगाया हमने इसको डायरेक्ट करा स्विच चालू करते क्या हम हो गया हीटर हमारा चालू। जी देखो रेड हो चुकी है, ये तो चालू हो गया। लाइक सब्सक्राइब करके जाना।